अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपके 125 का साउंड कम हो जाए, ख़राब हो जाए तो कम खर्चे में किस तरह आपने इसको बनाना है। पहले आप साउंड सुने, देखें किस तरह का साउंड आ रहा है इसका। अच्छा दोस्तों, ये साउंड किस वजह से ख़राब हो जाता है। अक्सर होता ये है कि जैसे आप बाइक चलाते हैं फुल स्पीड में, गाड़ी फुल वाइब्रेट करती है। जैसी वाइब्रेट करती है ये नट जो है ना थोड़े से ढीले हो जाते हैं, जिस वजह से यहाँ से प्रेशर लीक होता है। सही से प्रेशर सिलेंसर से गुजरता नहीं है, आधा यहाँ से लीक होता है और आधा यहाँ से निकल रहा होता है, जिस वजह से साउंड सही से नहीं बन रहा होता। तो उसके लिए आपने 10 mm की चाबी लेनी है। इस नट को चेक करना है ढीला है कि नहीं है। ये देखें, मैंने चेक किया नट का, ये देखें नट अब इसके फुल टाइट है। उसके लिए क्या करना होगा, तो इसकी सिलेंसर वाशर होती है, जैसे ही नट ढीला होता है ना यहाँ पे हेड में आग जलती है, वाशर जल जाती है, जिस वजह से फिर साउंड सही से नहीं दे रही थी। अब मैं जल्दी खोल के इसी वाशर चेंज करता हूँ, फिर आपको साउंड दिखाता हूँ। अच्छा दोस्तों, ये वो वाशर है सिलेंसर की, यहाँ पे देखिए अंदर से जल गई है। अब न्यू वाशर सिलेंसर चेक करें किस तरीके से है। करने का तरीकाकार क्या होता है, एक ये वाला तरीका होता है प्लेन, एक थोड़ा गुलई वाला हिस्सा आपने सेंटर में रखना है। जैसे हम टाइट करेंगे ये जब प्रेस हो जाएगी, जिस वजह से फिर आवाज़ इसकी जो प्रेशर है बाहर नहीं निकलेगा, बाइक फिर साउंड सही देगी। सिलेंसर खोलने के लिए 10 mm के 2 बोल्ट लगे होते हैं, ये वाले खोलने हैं आपने, और 18-19 mm का यहाँ पे बोल्ट लगा होता है नट, ये वाला आपने ये खोलना है। इसके नीचे ही सेम ये वाली जगह पे 12 mm का बोल्ट लगा होता है, ये खोलने से एक्सल को बाहर कर देना है। फिर आप इसकी वाशर चेंज करके इसको फिटिंग कर लेना है। ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो इस वीडियो के अंदर, जिस वजह से मैंने आपको इजी तरीके से बता दिया है। आप दोस्तों बनाने के बाद आप इसका साउंड सुने। अक्सर दोस्त मेरी शॉप का एड्रेस पूछ रहे होते हैं। मेरी शॉप का एड्रेस ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील कोचुटा, जो मौजा विलेज है वो है गौसाबाद। अगर गूगल मैप पे भी आप सर्च करेंगे हसनैन ऑटो बाइक रिपेयरिंग, तो वहाँ पे भी आपको मेरी शॉप की लोकेशन मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।